चारि बहू छे नाती। हम सभी इस माया मोह जंजाल में पड़े रहते हैं कि हमारा बेटा है, हमारी बहू है, मैं इनके लिए सब कुछ करूं लेकिन भगवान के लिए एक पल ना निकालूं। ये तो बड़ी दुर्लभ बात है। अरे गुरुजी मेरे चारि बहू छे नाती, मेरे कोई न करम को साथी। गुरुजी मेरी चारि बहू छे नाती, मेरे कोई न करम को साथी। गुरुजी मेरी चारि बहू छे नाती, पर कोई न करम को साथी। गुरुजी मेरे चार बहू और छह नाती, और फिर भी खाट पे पड़ी हैं और क्या कहती हैं? अरे बड़ी बहू से पानी मांगो, बड़ी बहू से बड़ी बहू से आज पानी मांगा है कि बहू मुझे एक लोटा पानी दे दो। अरे बड़ी बहू से पानी मांगो, बड़ी बहू से रखी गए आई बालकी, मारे गुस्सा हुई कोई हमारे किसी हम मन मांगो पानी चला के खसक दे बाल्टी। भैया कहिए ना कोई बड़ी बहू से पानी मांगो, बड़ी बहू से बड़ी बहू से पानी मांगो, बड़ी बहू से बने रखी गई आई बालटी, मेरा कोई न करम को साथी। गुरुजी मेरी चारि बहू छे नाती, पर कोई न करम को साथी। गुरुजी मेरी और दूसरी बहू से रोटी मांगी। क्या मांगा कमलेश भैया? दूसरी बहू से रोटी मांगी, दूसरी बहू से अरे दूसरी बहू से रोटी मांगी, रोटी मांगी, रोटी मांगी। तो क्या दे दिया? बन रखी गए आई कटूती, बहुत खाती 3-4 बार, और इतनी कहां से सेकी जाए? मार लाए के कठौती ठसक दी आई बुढ़ापे पे, ले घास ले लिट्टी खाओ। ये दूसरी बहू से रोटी मांगी, दूसरी बहू से दूसरी बहू से रोटी मांगी, दूसरी बहू से बने रखी गए आई कठौती, मेरे कोई न करम को साथी। गुरुजी मेरी चारि बहू छे नाती, मेरे कोई न करम को
और तीसरी बहू का नंबर लगा। आज हमारी अम्मा ने तीसरी बहू से काम मांगो मालूम। अरे तीसरी बहू से खटिया मांगी। आज तीसरी बहू से कहा बहू मुझ पर चला नहीं जा रहा है, आज मेरी खाट बिछा दो। अरे तीसरी बहू से खटिया मांगी, खटिया मांगी, खटिया मांगी, खटिया मांगी। अब तीसरी बहू से जब खटिया मांगी तो क्या कर दिया चाचा जी, बने रखी गए सिरे पार्टी। खटिया ना ले लेट ले, बने रखी गए सिरे पार्टी। मेरे कोई न कर्म को साथी, सारी बहू से नाती। मेरे कोई न कर्म को साथी। गुरुजी मेरी चारी बहू अच्छे नाती, पर कोई न कर्म को साथी। गुरुजी मेरी और चौथी बहू से बिस्तर मांगो। चौथी बहू से बिस्तर मांगा। चौथी बहू से बिस्तर मांगा, बिस्तर मांगा, बिस्तर मांगा, बिस्तर मांगा। अरे चौथी बहू से बिस्तर मांगा और क्या दे दिया? बिस्तर मिलते हो गद्दा मखमल वाले। बने रखी गई आई के रस्ती, मेरे कोई न कर्म को साथी। गुरुजी मेरी चारी बहू अच्छे नाती, मेरे कोई न कर्म को साथी। पड़ोसी से जो जोड़ो, प्रीति पड़ोसी से जो जोड़ो। अजय हमारी अम्मा है ना, जग पड़ोसी से खूब बतलाती। अम्मा यही सब प्रीति पड़ोसी से जो जोड़ो और निज बहुओं से नाता तोड़ो। देखो अगर पड़ोसी से बतलाइयो अम्मा ना तो बहू को जरूर सुनने को मिली कटी। और जब बहू का सुनने को मिली तो समझ लो फिर घर में महाभारत छिड़ी ही। अच्छा प्रीति पड़ोसी से जो जोड़ो, सगी बहू से नाता तोड़ो। तो क्या होगा? सेवा करी गो झटबाजी, सेवा करी गो झटबाजी। मेरे कोई न कर्म को साथी। गुरुजी मेरी चारी बहू अच्छे नाती, पर कोई न कर्म को साथी। अगर मैया अगर आप सत्संगति में जाती तो ऐसी दशा आपकी नहीं होती। इसीलिए कहते हैं कि कथा में आओ ताली बजाओ, राम गोविंद हरि नाम जो जप पाओ सो जपो, ताकि आपको आगे बहू भी शुद्ध मिले, सीता सावित्री के समान बहू मिले आपको।
माँ जाती। भैया आज गुरु महाराज बता रहे हैं, जो तुम सत्संगत माँ जाती और तुलसीदास को कहना मनती। भगवान तुलसीदास जी लिख रहे हैं, गोस्वामी तुलसीदास जी, जो तुम सत्संगत माँ जाती और तुलसीदास का कहना मनती। तुम अब अमर लोक को जाती, तुम तो अमर लोक को जाती, मेरा कोई न कर्म को जाती। गुरु जी ने सारी हुआ जाती, मेरा कोई न कर्म को जाती। लास्ट लाइन, और ये सलिए काया नाम लेगी, नकली नहीं रह जाए। अरे साथ भैया समझावत है, ऐसा अवसर निकल न जाए। पहना तुमको रह समझाए। माता पिता की सेवा करके लियो भैया जन्म कमाए। प्रेम से बोलो वृंदावन बिहारी लाल की।